Sorry, there is an error in the first video, so that's why we are continuing in the second video. If we are talking about the azeotropic mixture, as minimum boiling, two types of boiling, one is minimum boiling and second one is maximum boiling. Now, you see, when the vapor pressure will increase, positive deviation, what happens? Vapor pressure increases. When the vapor pressure will increase, then the temperature will decrease. Now, this is the result because not much detail is in our syllabus. We have to see so much. कि ऐसा क्या है वेपर प्रेशर इंक्रीज होने पर बॉइलिंग पॉइंट आपका क्यों डिक्रीज हो जाता है. तो लेट मी एक्सप्लेन यू दिस. वेपर प्रेशर और टेम्परेचर, बॉइलिंग टेम्परेचर में क्या रिलेशन है, जस्ट लुक एट दिस. आपको पता है आवर एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज 1 atm एंड आई टोल्ड यू द डेफिनेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट वेरी एक्यूरेटली. जो आपकी एग्जैक्ट डेफिनेशन होती है जो हम 11th क्लास में पढ़ते हैं आकर, दैट द टेम्परेचर एट विच द वेपर प्रेशर ऑफ द लिक्विड इज इक्वल टू द एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज नोन एज द बॉइलिंग टेम्परेचर. आप सपोज करें ये आपका क्या है 1 atm है, ठीक है. विदाउट मिक्सिंग आपका सोल्यूशन का सपोज करें 0.5 atm है, ठीक है. 0.5 atm आपका सोल्यूशन का, ये एक किसी भी ए लिक्विड का है. बट वेन यू मिक्स द लिक्विड ए एंड बी तो ये आपका हो गया 0.8 atm ए प्लस बी. ये आपके सोल्यूशन का वेपर प्रेशर है, ठीक है. Now, what is boiling point? When the vapor pressure of the solution will becomes equal to the atmospheric pressure, it means 0.5 atm से 1 atm जल्दी जाएगा या 0.8 atm से 1 atm जल्दी जाएगा. Obviously, बात है 0.1 atm से 1 atm ले जाने के लिए you have to provide less heat. It means boiling temperature will increase. So, the boiling temperature, minimum, these are minimum boiling azeotropes. Minimum boiling azeotropes are the azeotropic mixtures in which the boiling point of the solution is less than that of the boiling point of the two liquids. Dusra hota hai maximum boiling azeotrope, means the boiling point of the solution is more than the boiling point of the solution is more than the two liquid present in it. So this is the maximum boiling azeotrope. The azeotropic mixture which are show positive deviation are known as minimum boiling azeotrope, and the negative deviation that are showing are maximum boiling azeotrope. So this is the definition of these azeotropic mixture. This is all about the azeotropic mixture. I hope that this is clear to you. Okay. So now let us discuss some numericals that will be based on the Rolle's law. उसके बाद हम next class में start करेंगे colligative properties. ठीक है. जो आपका second आपके उसके बाद एक और topic बचेगा colligative property. Basically last ही है वो topic, थोड़ा सा बड़ा है. So I'm going to discuss a numerical here. चलिए हम उस न्यूमेरिकल को डिस्कस करते हैं. न्यूमेरिकल इज लाइक दिस. एक न्यूमेरिकल है. द क्वेश्चन इज द वेपर प्रेशर ऑफ प्योर लिक्विड ए एंड बी. इस तरीके से दिया हमें वेपर प्रेशर ऑफ प्योर लिक्विड ए एंड बी आर 450 एंड 700 मिलीमीटर ऑफ मर्करी एमएमएजी यूनिट ऑफ प्रेशर, ठीक है, रेस्पेक्टिवली. द वेपर प्रेशर ऑफ प्योर लिक्विड ए एंड बी आर 450 एंड 700 एमएमएजी रेस्पेक्टिवली एंड द कंपोजिशन यू हैव टू फाइंड आउट द कंपोजिशन यू हैव टू फाइंड आउट द कंपोजिशन ऑफ बोथ इन लिक्विड एज वेल एज वेपर फेस if the total vapor pressure is 600 mmHg. अब ये मत सोचिए A का ये है और B का इसे add करके तो ज्यादा आ रहा है. These are the vapor pressure of pure liquid. ये pure liquid की vapor pressure है and this is the vapor pressure of the solution. तो अब आपको उसमें find out क्या करना है. You have to find out chi A, chi B, y A and y b also you have to find out. What is given to you? You are provided with p a naught. Kitna hota hai p a naught? Kitna value hai? 450 mmHg. Theek hai? P b naught kitna hai? 700 mmHg. P total kitna diya hua hai? 600 mmHg. Ye aapka jo given hai values. Ab aap dekhiye aapka p total kiske equal hota hai? p a plus p b. P total कितना है 600. 600 is equals to PA आपका क्या गिवन है? PA is given. PA किसके इक्वल होता है? PA naught chi A. Plus PB किसके इक्वल होता है? PB naught chi B.
अब यहाँ पर पीएन और पीबी नॉट गिवन है, काई ए काई बी फाइंड आउट करना है। तो आपको पता है दो वेरिएबल फाइंड आउट करने हो वी नीड टू इक्वेशन, बट वी नो द रिलेशन बिटवीन काई ए एंड काई बी भी किसके इक्वल हो जाएगा। आप किसी भी एक को पुट कर दीजिए, काई ए प्लस पीबी नॉट, काई बी की वैल्यू क्या होगी, वन माइनस काई ए। तो मैंने आपको पूरा कर दिया है, जस्ट पुट द वैल्यू ऑफ पीए नॉट पीबी नॉट, काई ए की वैल्यू निकालिए, काई ए आ जाएगा। You know about the relation between chi A and chi B. Chi A plus chi B is equals to 1. तो इतना solution होने के बाद आप chi A और chi B निकल जाएगा, हो गया। उसके बाद y A का formula क्या बताया था, P A is equals to y A P total, P B is equals to y B V P total, जो आपको formulas दिए हुए हैं paper phase में composition को find out करने के लिए, where you can find out the. तो इस तरीके से आपको question, किसी किसी में आपको प्रेशर निकालना होता है, आपको मास दिया होगा, सपोज करो यहाँ पर लिक्विड का नाम देकर और उसका मास दिया होता और तब पूछा होता, तो वो भी हमारे लिए इजी है। कहीं कहीं पर आपको पी, कभी कभी आपको अकेला पीए पूछा होगा और पीबी पूछा होगा, अकेला पीए पीबी, या फिर आपसे पी टोटल पूछा होगा, या फिर पीए पीए पी और पीबी की कुछ ऐसी वैल्यूज दी होंगी, सो दैट यू कैन फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ पीए एंड पीबी, और आप पी टोटल इसमें निकाल सको। सो दिस इज द टाइप ऑफ सॉल्यूशन क्वेश्चन दैट वी हैव टू डन इन द रॉल्स लॉ। ओके, सो आई होप दैट ऑल द थिंग्स रिलेटेड टू द टॉपिक्स आर क्लियर टू यू। व्हाट वी हैव डिस्कस्ड टुडे, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द आइडियल एंड नॉन आइडियल सॉल्यूशंस। आइडियल सॉल्यूशंस रॉल्स लॉ को फॉलो करते हैं, नॉन आइडियल सॉल्यूशंस फॉलो नहीं करते हैं। ओके, नॉन आइडियल सॉल्यूशंस दो टाइप के होंगे, पॉजिटिव डेविएशन एंड नेगेटिव डेविएशन। दोनों के लिए हमने कंडीशन देखा, फिर हमने एजियोट्रॉप को डिस्कस किया, व्हाट आर एजियोट्रॉप्स एंड एजियोट्रॉपिक मिक्सचर्स। अगेन दो टाइप के होते हैं, मिनिमम बॉइलिंग एंड मैक्सिमम। मैंने इस तरीके से याद किया, मैक्सिमम मींस नेगेटिव, मिनिमम मींस पॉजिटिव। मिनिमम कम वाला, डेफिशिएंसी वाला, वो पॉजिटिव हो गया, मैक्सिमम मतलब एक्सेस हो गया, तो वो नेगेटिव डेविएशन हो गया। यू मस्ट लर्न द एग्जाम्पल्स ऑफ द पॉजिटिव एंड नेगेटिव डेविएशन, तभी आपको एजियोट्रॉपिक मिक्सचर याद रहेंगे, बिकॉज एग्जाम में आपको वो देकर एग्जाम्पल्स देके पूछा जाता है विच टाइप ऑफ एजियोट्रॉपिक मिक्सचर डज इट फॉर्म। तो आपको एग्जाम्पल याद होने चाहिए सारे के सारे, जो भी एनसीईआरटी में गिवन है, दैट तो डेफिनेटली आपको लर्न करना है। ओके, सो आवर नेक्स्ट टॉपिक इज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। यहां तक मुझे नहीं लगता किसी को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। न्यूमेरिकल पोर्शन ज्यादा आता है इस चैप्टर में से एज कम्पेयर टू द थ्योरेटिकल पोर्शन, सो मोर मेन फोकस शुड बी ऑन न्यूमेरिकल्स। ओके, सो अब हम आते हैं अपना नेक्स्ट, दैट इज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। नेक्स्ट आपका टर्म है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। अब ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज को हम किस तरीके से डिफाइन करेंगे, आपकी क्या होती है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज आपकी होंगी, अभी तक हमने जितना भी प्रॉपर्टीज पढ़ा, वेपर प्रेशर को देखा हमने, बॉइलिंग टेम्परेचर को देखा हमने, हम सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, इट मींस सॉल्यूशन कंसिस्ट ऑफ सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट। तो उन दोनों के इफेक्ट की वजह से वेपर प्रेशर और बॉइलिंग टेम्परेचर में चेंज होता है, ठीक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज आर बेसिकली द प्रॉपर्टीज विच विल डिपेंड ऑन द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट। किसके अमाउंट पे डिपेंड करेंगी, सॉल्यूट के अमाउंट पे डिपेंड करेंगी, एंड नॉट ऑन देयर नेचर। द प्रॉपर्टीज विच विल डिपेंड अपॉन ओनली अपॉन द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट बट नॉट अपॉन देयर नेचर आर नोन एज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। आपको सिंपली डिफाइन कर दू, द प्रॉपर्टीज विच विल डिपेंड्स अपॉन अमाउंट ऑफ सॉल्यूट बट नॉट ऑन दे इट्स नेचर। उसके नेचर पे डिपेंड नहीं कर रहा, सिर्फ उसके अमाउंट पे डिपेंड कर रहा है, ओनली ऑन द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, दैट इज नोन एज द कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। एंड वी हैव टू डिस्कस फोर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, फोर टाइप्स की होती है। सबसे पहला होता है रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर। ऑब्वियसली बात है, इफ यू विल टेक अ लिक वाटर, उसका वेपर प्रेशर मेजर करो। एंड इफ, अच्छा इससे पहले एक चीज और डिस्कस करनी रह गई है, लेट मी, मैं इसको फिनिश करके इससे पहले एक चीज और डिस्कस करती हूँ, उसके बाद हम इसको देखेंगे। रिलेटिव लोअरिंग इन वेपर प्रेशर मींस किसी चीज के सॉल्यूट के ऐड होने पर वेपर प्रेशर का कम हो जाना, इट मींस वी आर टॉकिंग अबाउट अ स्पेसिफिक सॉल्यूशन। सेकंड है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। एलिवेशन मींस इंक्रीज होना, बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाता है बाय एडिंग द सॉल्यूट। डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट,
सॉल्यूट ऐड करने पर फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाता है। चलिए इन दोनों के एग्जांपल दे देती हूँ। जब भी हम कुछ बॉइल करना होता है, एग बॉइल करते हो, हम उसमें सॉल्ट ऐड करते हैं, क्यों? टू इंक्रीज इट्स बॉइलिंग पॉइंट। जो आपके हिली एरियाज होते हैं वहां पर हम एंटी फ्रीज के लिए एंटी फ्रीजेस यूज करते हैं, कुछ सॉल्यूट ऐड करते हैं, क्यों? बिकॉज दे विल लोअर द फ्रीजिंग पॉइंट, वाटर को फ्रीजिंग पॉइंट को लोअर करते हैं, तो आइस आपकी पिघल जाती है, मेल्ट हो जाती है। लास्ट आपका आता है ऑस्मोटिक प्रेशर, लास्ट वन इज ऑस्मोटिक प्रेशर। ये आपकी फोर क्वालिटेटिव प्रॉपर्टीज है दैट वी हैव टू डिस्कस इन डिटेल, एंड आई एम गोइंग टू डिस्कस दीज प्रॉपर्टी इन द नेक्स्ट क्लास। बिफोर दिस, बिफोर एनिमल क्लास, एक टॉपिक रह गया है छोटा सा, वो मैं फटाफट डिस्कस कर लेती हूँ आपके साथ, सो दैट उसके बाद हमको सिर्फ यही स्टार्ट करना हो। अच्छा, हमने लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशंस की बात करी थी, किस किस की बात करी थी? वी हैव टेकन रॉल्स लॉ ऑफ फॉर लिक्विड सॉल्यूशन, लिक्विड सॉल्यूशन, ये हमने डिस्कस किया था। अब मैं डिस्कस कर रही हूं रॉल्स लॉ फॉर सॉलिड एंड लिक्विड। किसके लिए? सॉलिड एंड लिक्विड के लिए भी आता है, वेपर प्रेशर ऑफ सॉलिड एंड लिक्विड। आप इसे कह सकते हैं वेपर प्रेशर फॉर सॉलिड एंड लिक्विड, वेपर प्रेशर फॉर सॉलिड इन लिक्विड। ठीक है, जनरली आपका सॉलिड कैसा होगा? नॉन वॉलेटाइल। कैसा होगा? नॉन वॉलेटाइल। नॉन वॉलेटाइल मीन्स डज नॉट फॉर्म वेपर। अब मैं एक चीज आपसे डिस्कस कर लेती हूँ, नॉन वॉलेटाइल मीन्स वेपराइज नहीं होता। चलिए मैं एक चीज डिस्कस कर लेती हूँ आपसे, ये लिक्विड है, कोई भी लिक्विड है, कोई भी वाटर है, यू विल हीट इट, आपका वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर्स फॉर्म होंगे। क्या फॉर्म होंगे? वेपर्स। ओके, यू विल टेक द लिक्विड, हीट इट एंड वेपर्स विल फॉर्म, ऑब्वियसली बात है वेपराइज होगा ही होगा। अब मैं क्या करती हूँ, मैं सेम लिक्विड में, देखिए Now what we have to do is, we just, मैंने इसमें कुछ सॉल्यूट ऐड कर दिया, that is a non-volatile solute. A non-volatile solute is added. Non-volatile solute क्या होगा? खुद तो evaporate होगा ही नहीं, दूसरे को भी evaporate नहीं होने देगा। अभी हम इसका mathematical relation भी देखेंगे। अभी आप देखिए कि खुद तो evaporate होगा ही नहीं, दूसरे को भी नहीं होने देगा। It means when you are adding a non-volatile solute in a liquid, its vapor pressure will decrease. अगर suppose करो water का vapor pressure, मैं मान रही हूँ water का जो vapor pressure है वो आपका 500 mmHg है, मैं उसमें sugar add करती हूँ तो उसका vapor pressure क्या हो जाएगा? Decrease हो जाएगा। क्यों हो जाएगा decrease? आप देखिए, decrease इसीलिए हो रहा है, आप जैसे ही आप heat करोगे liquid vapors में convert होने की start करेगा, लेकिन these particle hinders the vapors particle to escape out from the solution. भाई ये यहाँ पर पहले क्या था? खाली था solution, easily vapors में convert हो रहा था, कोई hindrance नहीं थी, but these particle decrease the escaping tendency of the vapor particle of the liquid. ये hindrance create करेंगे जिसकी वजह से जो escaping tendency है vapor particle के liquid की वो decrease हो जाएगी। और अगर आप देखें तो आपका P total किसके equal होता था? PA plus PB. यहाँ पर PB किसके इक्वल है? जीरो के, क्योंकि मैं यहाँ पर सॉलिड की बात कर रही हूँ, वो नॉन वॉलेटाइल है, तो यहाँ पर P टोटल किसके इक्वल हो जाएगा? PA इज इक्वल्स टू PA नॉट KA. सो दिस इक्वेशन इज आल्सो वैलिड। ये इक्वेशन आपको ध्यान रखनी है न्यूमेरिकल्स में, जब आपको दिखाओ कोई सॉलिड ऐड किया है, कोई सॉलिड ऐड किया है जब आपका, तो आपको जब वेपर प्रेशर निकालना हो टोटल सॉल्यूशन का, तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे, ना कि रॉल्स लॉ वाला पीए प्लस पीबी, नहीं तो वहां बी ढूंढते रह जाओगे, बी है ही नहीं क्योंकि वो वेपर्स में कन्वर्ट हो ही नहीं रहा है। सो दिस इज द वेपर प्रेशर ऑफ सॉलिड एंड लिक्विड। अच्छा, एक होमवर्क और है आपको, यू हैव टू सी द रिलेशन बिटवीन द हेनरीज लॉ एंड द रॉल्स लॉ। आपको इन दोनों के बीच का एक रिलेशन है बुक में दिया हुआ है, सिर्फ इसकी इक्वेशन से। मैं अगर यहाँ इक्वेशन लिखूं भी तो आपको पता है हेनरीज लॉ, रॉल्स लॉ क्या होता है? PA नॉट KA, और हेनरीज लॉ क्या होता है? KH KI. तो आपको इन दोनों को इसका रिलेशन, या फिर हम ये कह सकते हैं हेनरी लॉ इज अ स्पेशल केस ऑफ रॉल्स लॉ, तो ये आपको खुद से पढ़ना है। फ्रॉम माय साइड दिस टॉपिक इज कंप्लीट नाउ। अगर आपकी कुछ क्वेरीज है यू कैन आस्क मी, अदरवाइज फ्रॉम द नेक्स्ट क्लास वी विल स्टार्ट विद द कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। थैंक यू।